दोस्तों ये गाय बहुत गरीब होती है। एक केले की खेती करना चाह रही थी। अचानक इसे जुगाड़ मिलता है पानी और इसमें सब कुछ देने लगती है। फिर केले बड़े हो जाते हैं तभी भालू इसको बिखार देता है। ये सब गाय देखकर बहुत हैरान रह जाती है और एक गाय को पटक पटक के मारने लगता है। इतना मारता, फिर गाय पुलिस स्टेशन फ़ोन करती, फिर पुलिस आती, पुलिस को सारी बात बताती। तभी पुलिस वाले भालू को हथकड़ी पहनाकर जेल ले जाते। क्या आपने गाय के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?